नमस्कार दोस्तों, वंस इंडिया में आपका स्वागत है। टीवीएस मोटरसाइकिल कंपनी ने शुक्रवार को एथेनॉल से चलने वाली मोटरसाइकिल अपाची RTR 200 FIE 100 पेश की है। इसकी कीमत 1.2 लाख रुपए बताए जा रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि कंपनी के एक बयान में बताया जा रहा है कि मोटरसाइकिल के इस नए मॉडल को शुरुआत में महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक जैसे गन्ना उत्पादक क्षेत्र में पेश किया जाएगा। मोटरसाइकिल को पेश करते हुए सड़क एवं परिवहन राज्य मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि इस मौजूदा समय में देश के भीतर कोई भी एथेनॉल पंप नहीं है, लेकिन वह पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस से कहेंगे कि देश में एथेनॉल पंप भी खोले जाएं। वहीं आपको बता दें कि टीवीएस अपाची कंपनी का प्रमुख ब्रांड है। कंपनी दुनिया भर में अब तक 35 लाख से अधिक अपाची बेच चुकी है। इस मौके पर टीवीएस मोटर कंपनी के चेयरमैन वेणु श्रीनिवास ने कहा पत्रकारों से कि आज पूरा दोपहिया वाहन उद्योग भविष्य के हरित और सतत परिवहन समाधान की ओर देख रहा है। इसी दिशा में वह इलेक्ट्रिक, हाइब्रिड और वैकल्पिक ईंधन की ओर बढ़ रहा है। कंपनी का मानना है कि एथेनॉल अत्यधिक उत्पाद हमारे ग्राहकों के लिए एक अहम विकल्प होंगे।